आगे बस ये हो कि बच्चे इस तरीके से न जाए। एक दिन का बच्चा होता है तो बहुत तकलीफ होती है, हम तो उसको 5 साल 8 महीने तक पाले। यही चाहते हैं कि जो बच्चे अभी भर्ती है सर, सरकार के तरीके सरकार की तरफ से उनका अच्छा ट्रीटमेंट हो जाए तो हमको खुशी होगी कि वो बच्चे अच्छे हो गया मिलने आए, ये भी हमको आपका हमारे से क्या बात है जी बच्चे अपने घर के बच्चे हैं, आप सबको दर्द और ये वो फैक्ट्री भी बंद करा दी हमने तमिलनाडु से जहाँ से दवाई आई थी, हमने कार्रवाई कराते हुए उस फैक्ट्री में बंद करने का बोला और दोबारा ऐसी कोई घटना न हो इसको प्रबंधन भी कर दिए। आज तो कई लोगों ने हमने कार्रवाई की ऐसे कभी किसी भी वो जांच कर वो निकला वो किसी के पास उसने क्या मिल रहा किसी के पास भी नहीं है, लेकिन